भाई मेरे को एक बात समझ में नहीं आती, जैसे तुम लोग बड़े यूट्यूबर्स को सपोर्ट करते हो तो छोटे यूट्यूबर की वीडियो आते हैं उसको स्किप क्यों कर देते हो? एक बार उसकी वीडियो को देखो, उस बंदे ने मेहनत की होती है भाई। और सब्सक्राइब और लाइक करने के पैसे थोड़े ना लगते हैं यार। एक थोड़ा सा सपोर्ट दिखा दिया करो छोटे यूट्यूबर्स को।